पहाड़ है, देख पत्थर यूं कहीं दिखाई दे रहे, पत्थर पहाड़ दिखाई दे रहे ना, बिल्कुल जैसे बिल्कुल नजदीक से देख रहे हैं वैसे दिख रहे हैं, जैसे अपने सामने होते हैं। ये देखो कितने सुंदर सुंदर नज़ारे। आप सब लोगों की तरफ से प्रार्थना करते हैं प्रभु आप लोगों को भी जल्दी से जल्दी अपने दिव्य दर्शन दें, आप लोगों की आंखों को भी पावन करें, चरणों को पावन करें, प्रभु सबको आशीर्वाद दें।